दोस्तों, एक 60 साल की बूढ़ी औरत अपने 21 साल के पति के साथ एक किराए के मकान में रहती है और जिस मकान में वो रहती है, उसमें तकरीबन रात के 12 बजे उस कमरे से चीखने और चिल्लाने की ज़ोर-ज़ोर से आवाज़ें आती हैं। तो उस मकान की जो मालकिन होती है, जब उसको इस बात का पता चलता है, तो वो उस कमरे के बाहर जा कर के उस दरवाजे को खटखटाती है, जिसमें 21 साल का उसका पति और 60 साल की उसकी बूढ़ी औरत होती है। लेकिन उसके अंदर से आवाज़ें काफ़ी आ रही थी, लेकिन वो बूढ़ी औरत और वो 21 साल का पति उस दरवाजे को नहीं खोलता है, जिसकी वजह से मकान मालिक परेशान होकर के, थक करके वहाँ से चली जाती है और फिर अगले दिन का इंतज़ार करती है। 2-3 दिन तकरीबन बीत जाने के बाद एक एक बार फिर से ऐसा होता है कि रात के तकरीबन 12 बजे होते हैं और उस कमरे से ज़ोर-ज़ोर से चीखने-चिल्लाने की आवाज़ें आती है। वो इस बार सोच के रहती है कि इस बार तो हम इस बात का पता लगा कर के रहेंगे कि आखिरकार जो है ये कहानी क्या है और कमरे से जो है चिल्लाने की जो है ऐसी कौन-सी चीज़ें हैं, जो कमरे से जो है चिल्लाने की आवाज़ें आती है और जो है वो आवाज़ आती है, उसकी क्या वजह है? दोस्तों, आज हम इसी के बारे में जानेंगे इस कहानी में। उससे पहले कि दोस्तों, आपसे वही रिक्वेस्ट है कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर रखिएगा। दोस्तों, एक लड़की होती है जिसका नाम राधिका होता है और उसकी शादी को तकरीबन अभी 4 से 5 महीने ही हुए थे कि उसका जो पति होता है उसको हार्ट अटैक से जो है मौत हो जाती है और वो अपने घर में जो है अकेली रह जाती है। वो उसका पति उसको छोड़ कर के इस दुनिया से चला जाता है और वो उसकी विधवा हो जाती है। उसके बाद वो अकेली बहुत ही ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। इसी दौरान जो उसके मायके वाले होते हैं, जो उसके घर वाले होते हैं, वो कहते हैं कि बेटा राधिका, तुम अपने घर चली आओ, अपने मायके में और यहीं पे आराम से रहो आकर के। तो राधिका इस बात को मना कर देती है और कहती है कि मैं अपनी पति की विधवा बन करके ही अपनी ससुराल में ही रहूँगी और वहाँ पर नहीं आऊँगी। उसके बाद जो उसकी भाभी होती हैं, वो भी उससे रिक्वेस्ट करती हैं राधिका से कि जो है तुम यहाँ पे चली आओ और यहीं पे रुको, वहाँ पे तुम अकेली हो, तुमको अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए तुम यहीं पे चली आओ। तो वो साफ-साफ उनको भी इनकार कर देती है और कहती है कि नहीं भाभी, अब हम अपने पति की विधवा ही बन करके इस ससुराल में पूरी ज़िंदगी काट देंगे। दोस्तों, उसके बाद जो है अब राधिका अपने ससुराल में ही अकेली रहने लगती है, क्योंकि उसके जो सास-ससुर होते हैं, उसकी शादी से पहले ही इस दुनिया से गुज़र चुके थे। इसलिए राधिका अब अपने ससुराल में अकेली रहती है और वो बहुत ही जो है डरी-सहमी हुई होती है। जब रात को वो अपने बेड पर लेटती है, तो अपनी पति की यादों में रोती रहती है, चीखती रहती है और बहुत ही ज़्यादा परेशान रहने लगती है। यहाँ तक कि उसको घर में अकेले रहने की वजह से अगर कुत्ते बाहर भौंकते भी हैं, तो उसको डर लगने लगता है। वो बहुत ज़्यादा डरी-सहमी सी होती है। तो एक दिन वो सोचती है कि क्यों ना जो है हम अपने घर में जो नीचे का जो फ्लोर है, उसको किराए पर दे दें, जिससे कि हमको कुछ पैसा भी मिल जाएगा और हमारा खर्चा पानी भी चल जाएगा और हमारा कोई साथी भी हो जाएगा, जिससे कि हम बातचीत कर सकेंगे और रात का जो हमारा डर है वो भी ख़त्म हो जाएगा। ये सारी बातें वो सोच करके अपने आस-पड़ोस में कई लोगों से ये बात कहती है कि अगर कोई किराएदार हो तो हमको बताना, क्योंकि हम अपना नीचे का फ्लोर वो किराए पर उठाना चाहते हैं। और कोई अच्छी फैमिली वाला हो, कोई सिंगल पर्सन ना हो, अच्छी फैमिली वाला हो और अच्छे ख़ानदान वाला हो, तो उसको हम रख लेंगे। तकरीबन 2 से 3 दिन ही गुज़रते हैं कि वहाँ पर एक 60 साल की बूढ़ी औरत और उसके साथ में एक 21 साल का लड़का जो होता है, जो उसका पति होता है, वो दोनों लोग कमरा ढूँढते हुए उस गली में आते हैं और जैसे ही उनको उस फ्लोर के बारे में पता चलता है, तो वो राधिका के फ्लोर का जो है डोरबेल बजाते हैं और जैसे ही राधिका जो अपने दरवाज़ा खोलती है, तो राधिका उनसे कहती है कि जी बताइए क्या बात है? तो वो बूढ़ी औरत जो होती है, वो कहती है कि हमने सुन रखा है कि आप अपना नीचे का फ्लोर जो है वो किराए से उठा रही हैं। तो वो कहती है कि आपने ठीक सुना है। तो वो कहती हैं कि ठीक है, मैं आपके फ्लोर को देखना चाहती हूँ और उसके बाद अगर मेरी समझ में आएगा तो मैं उस फ्लोर को रेंट पर ले लूँगी। तो वो कहती है कि ठीक है, आप लोग आ जाइए
और इस फ्लोर को देख लीजिए। उसके बाद वो 21 साल का जो लड़का होता है वो और वो बूढ़ी औरत 60 साल की, ये दोनों लोग को राधिका लेकर के जाती है और वो अपना कमरा दिखाती है, पूरा फ्लोर दिखाती है, सारी जगह दिखाती है नीचे नीचे फ्लोर की। तो उन दोनों को ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद आ जाती हैं। तो वो लड़का जो होता है जिसका नाम सुरेश होता है, वो कहता है कि हमको ये सारी चीज़ें जो है वो पसंद आ गई हैं और बहुत ही ज़्यादा हम जो है इससे संतुष्ट हैं। तो वो ये सब कमरा देख कर के बहुत ही खुश हो जाते हैं और ये कमरा पसंद कर लेते हैं। और वो सुरेश ये बात कहता है कि मैडम, अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो हम जो है 3 से 4 घंटे में अगर यहाँ पे शिफ्ट हो जाएं तो आपको कोई परेशानी तो नहीं होगी। तो ये बात सुन करके जो राधिका होती है वो पहले तो उससे जो है सवाल करती है, कहती है कि आप जो है इनके बेटे हैं क्या? तो वो कहता है सुरेश कि नहीं, मैं इनका बेटा नहीं हूँ, बल्कि ये मैडम है, यानी कि मेरी पत्नी है। तो वो जो है ये सोच करके राधिका आश्चर्यचकित रह जाती है और सोचती है कि कहाँ ये 60 साल की बूढ़ी औरत और कहाँ ये 21 साल का लड़का जो अभी नौजवान है, ये आपस में पति पत्नी कैसे हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके बाद जो है राधिका कुछ ज़्यादा ना सोचते हुए वो सोचती है कि ये किराएदार ही तो हैं, हम इनसे जो है ज़्यादा क्या पूछें। उसके बाद वो उनको जो है रहने के लिए इजाज़त दे देती है और वो सुरेश जो होता है वो उसको एडवांस के तौर पर कुछ रुपये जो है एडवांस में दे देता है और तकरीबन 2 से 3 घंटे के अंदर वो अपना पूरा सामान ला करके वहाँ पर शिफ्ट हो जाता है। वो दोनों लोग शिफ्ट होने के दौरान इतना ज़्यादा सामान लेकर के आते हैं कि उनको पूरा का पूरा सामान शिफ्ट करने में तकरीबन शाम हो जाती है और वो लोग इतना ज़्यादा थक जाते हैं। तो राधिका सोचती है कि इन लोगों को सामान शिफ्ट करने में इतना ज़्यादा टाइम लग गया है, जिसकी वजह से ये लोग इतना ज़्यादा थक गए होंगे, जिसकी वजह से आज हम ऐसा करते हैं कि इन लोगों के लिए भी खाना बना लेते हैं। और उसके बाद वो राधिका जो होती है वो अपने किचन में जाती है और किचन में जाने के बाद उन दोनों लोगों के लिए भी खाना बना लेती है। और खाना बनाने के बाद तकरीबन रात का 8 के आसपास लगभग बजे होते हैं और वो दोनों लोगों के लिए खाना निकाल करके उस कमरे की जो है दरवाजे को खटखटाती है। लेकिन उस दरवाजे से जो है कोई नहीं निकलता है और ना ही कोई बोलता है। वो काफ़ी देर तक खटखटाती रहती है। उसके बाद जब कोई नहीं बोलता है तो वो सोचती कि हो सकता है कि ये लोग जो है इतने ज़्यादा थके हुए हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा सामान शिफ्ट किया है, देर तक इन्होंने इसका सामान शिफ्ट किया है, तो हो सकता है कि ये लोग थक गए हों। इसीलिए वो जो है सोचती है कि ये लोग सो गए होंगे, इसीलिए वो अपने कदम वापस ले लेती है और अपने सेकंड फ्लोर पे जाने लगती है। लेकिन जैसे ही वो सीढ़ियों पे चढ़ रही थी तभी उसको अचानक से एक आवाज़ आती है। वो आवाज़ होती है दरवाज़ा खुलने की। उसको ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने दरवाज़ा खोला हो। तो वो पीछे मुड़ करके देखती है कि सुरेश जो है दरवाज़ा खोले हुए अपने दरवाजे पर खड़ा है। तो वो अपने कदम वापस ले लेती है और सुरेश से आकर के कहती है कि हमने आपके लिए जो है खाना लेकर के आए हैं। तो वो कहता है कि हमारी पत्नी जो है बूढ़ी 60 साल की रोहिणी जिसका नाम है, वो जो है खाना बना रही है। तो वो राधिका कहती है कि ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, हमने सोचा कि आप लोग परेशान होंगे, इतने ज़्यादा थक गए होंगे, तो इसीलिए हमने आप लोगों के लिए खाना बना लिया है। तो चलिए हम डायरेक्ट रोहिणी से मिल लेते हैं। तो वो कहता है कि नहीं, अभी वो सो रही हैं। तो राधिका जो है सोच में पड़ जाती है और उस सुरेश से पूछती है कि अभी तो आप कह रहे थे कि वो खाना बना रही हैं और अब आप कह रहे हैं कि वो सो रही हैं। तो वो कहती है कि नहीं, वो 60 साल की बूढ़ी हैं, इसलिए वो खाना बना रही थी। लेकिन अचानक से उनके सर में दर्द होता है और वो बेड के ऊपर लेट जाती हैं और आराम करने लगती हैं और आराम करने के दौरान ही जो है वो सो जाती हैं। दोस्तों, राधिका जो है थोड़ा बहुत तो उनके बारे में सोचती है कि आखिरकार ये लोग जो है ऐसा क्यों कर रहे हैं, लेकिन वो राधिका उनके बारे में सोचते सोचते वो सो जाती है। और सो जब जाती है तो रात के तकरीबन 12 बजे होते हैं। तभी उस कमरे से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं और वो इतना ज़्यादा डर जाती है कि उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो जा करके वहाँ पर देख सके कि आखिर ये आवाज़ें क्यों आ रही हैं। तो उसको डर की वजह से नींद भी नहीं आती है और रात भर वो जागती ही रहती है और तकरीबन सुबह के 5 बजे तक वो लगातार ऐसे ही आवाज़ें चीखने चिल्लाने की आती रहती हैं।
लेकिन उसके हिम्मत नहीं होती है कि वो जा करके देख सके कि ये आवाज़ें आखिरकार किस लिए आ रही हैं। तभी जो है जब वो सुबह 5 बजे वो आवाज़ें बंद हो जाती हैं, तब उसको इतनी ज़्यादा नींद लगी होती है कि वो नींद में सो जाती है और कब सो जाती है उसको पता ही नहीं चलता है। और उसके बाद तकरीबन सुबह के 10 बजे उसकी आँख खुलती है और जैसे ही उसकी आँख खुलती है वो घड़ी में देखती है कि तकरीबन 10 बज रहा है, तो वो तुरंत उठ करके अपनी गैलरी में जाती है और गैलरी में जा कर के देखती है कि फ्रेश जो है नहा धो करके फ्रेश हो गया है और वो फ़ोन पर जो है किसी से बातें कर रहा होता है। और इधर सुरेश की नज़र जो है राधिका पर पड़ती है, तो सुरेश जो है राधिका को देख करके थोड़ा मुस्कुरा देता है और वहाँ से चला जाता है। राधिका सोचती है कि अब सुरेश तो ऑफिस चला गया है, अब हमको रोहिणी से जा करके ये चीज़ पूछनी चाहिए कि आखिरकार वो रात को इतनी जो है चीखने चिल्लाने की आवाज़ें क्यों आ रही थी, उसको आखिर क्या तकलीफ़ है, क्या परेशानी है। यही बात वो सोच करके अपने सेकंड फ्लोर से उतर करके थर्ड फ्लोर पे उसके जो है रोहिणी के कमरे में जाती है और उससे पूछती है कि क्या बात थी रात में। जब राधिका रोहिणी से पूछती है कि आप में जो है रात में जो है चीखने चिल्लाने की इतनी ज़्यादा आवाज़ें क्यों आती हैं, तो वो कहती है रोहिणी कि ये हमारे पति हैं और इन्होंने हमसे मना करके रखा है कि रात में कोई भी आवाज़ दे या रात में कोई भी दरवाज़ा खटखटाए तो रात को दरवाज़ा मत खोलना। और इसीलिए मैं जो है किसी के खटखटाने पर या किसी के आवाज़ देने पर मैं दरवाज़ा नहीं खोलती हूँ। तो वो राधिका कहती है कि आखिर एक बात हमारी समझ में नहीं आती है कि आप 60 साल की उम्र की हैं और वो 21 साल का आपका पति है, तो आप दोनों के बीच आखिर शादी कैसे हुई? तो वो कहती है कि ये सारी इसके पीछे जो है बहुत ही लंबी कहानी है और वो मैं आपसे नहीं बता सकती हूँ, क्योंकि इसमें जो है एक लंबी कहानी है और इसका थोड़ा-सा राज़ भी है। दरअसल वो कहती है कि दरअसल जो मेरा पति है सुरेश, वो मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ी करता है और वो हमेशा किसी न किसी लड़की से फ़ोन पर बात करता रहता है और मैं जब इस बात की जो है उससे मना करती हूँ, तो वो जो है मुझसे गाली-गलौज करता है और रात भर वो मुझसे गाली-गलौज करता रहता है और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि वो हमारे ऊपर हाथ भी छोड़ देता है और हमको मारने लगता है। इसी वजह से रात में जो है आवाज़ें आती हैं, जिस वजह से हम दोनों में रात भर लड़ाइयाँ होती हैं। इस बात पर जो है राधिका और ज़्यादा परेशान हो जाती है कि आखिरकार जब उसको अपनी बीवी से कोई मतलब ही नहीं है, कोई बातचीत ही नहीं करना है और उसकी बीवी 60 साल की है, वो दूसरी लड़कियों से बात करता है, तो आखिर इस 60 साल की बूढ़ी औरत से उसने शादी किया ही क्यों था? ये सारी बातें सोच करके राधिका जो है वो परेशान हो जाती है और उससे पूछती है कि बात समझ में ये नहीं आ रही है कि आपने इस 21 साल के लड़के से शादी जो है क्यों किया था? क्योंकि ये तो आपके लड़के का उम्र का है। तो वो कहती है कि इससे ज़्यादा मैं कुछ बताना नहीं चाहती हूँ, क्योंकि अगर मेरे पति को इस बारे में पता चल गया, तो वो मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे और वो मुझे बहुत मारेंगे। तो राधिका कहती है कि ठीक है, अगर आप ये चीज़ बताना नहीं चाहती हैं तो कोई बात नहीं है, इस बात की मैं तह तक नहीं जाऊँगी। राधिका रोहिणी के कमरे से निकल करके वो अपने कमरे में चली जाती है और उसी रात तकरीबन रात के 12 बजे फिर से वही चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगती हैं। तो वो सोच में पड़ जाती है कि आखिरकार ये ऐसा क्या होता है कि रोज़ रात में जो है 12 बजे के बाद तकरीबन चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती है। तो वो सोचती है कि आज मैं इस चीज़ का पता लगा करके रहूँगी कि आखिरकार ये सब क्या होता है। तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो सोचती है कि मेरी एक सहेली है जो पुलिस प्रशासन के लिए काम करती है और उसका नाम रेणुका होता है। वो डिपार्टमेंट में रहती है। वो वो अपनी दोस्त रेणुका को फ़ोन करती है और उसको बताती है कि हमारे घर में एक किराएदार रहता है जिसमें उसकी जो पत्नी है वो 60 साल की एक बूढ़ी औरत है और उसका एक पति है सुरेश जिसका नाम है। वो एक 21 साल का जो है उसका पति है और दोनों लोग रात में जब कमरे में सोते हैं तो रात के 12 बजे के बाद खूब ज़्यादा जो है ज़ोर-ज़ोर से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं और जिससे मैं घर में अकेली होती हूँ और मैं बहुत ज़्यादा डर जाती हूँ। मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ
मैंने कई बार इस बारे में पता लगाने की कोशिश की और मैंने उनसे भी ये चीज़ जानने की कोशिश की, लेकिन इस चीज़ के बारे में पूरी तरीके से पता नहीं चल पाया है। तो तुम एक काम करो कि आज की रात तुम मेरे मकान पर जो है आ जाओ और इस बात की जो है तह तक जाओ कि आखिरकार रात में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं। तो वो कहती है कि ठीक है, मैं इस चीज़ का पता लगा करके ही रहूँगी और मैं तुम्हारे घर पर आज रात में जो है आ जाऊँगी। उसके बाद जो है को पूरी की पूरी कोशिश करूँगी ये पता लगाने की कि आखिरकार ये रात में क्या होता है। और वो सोचती है कि आखिर उन लोगों के बीच ऐसा क्या राज है चीखने चिल्लाने का, जिस राज के बारे में जो है पता नहीं चल रहा है। तो वो जैसे ही ये बात अपनी सहेली को जो है फ़ोन पर बता ही रही थी और फ़ोन पर बताने के बाद जैसे ही राधिका फ़ोन को रखती है, उसके बाद उसकी आँख लग जाती है और वो सो जाती है। सोने के बाद वो जब सो जाती है, उसके बाद जब उसकी आँख खुलती है, तो वो अपने आप को एक हॉस्पिटल में पाती है और हॉस्पिटल में पाने के बाद वो बहुत ही आश्चर्यचकित रह जाती है। लेकिन जैसे ही उसकी आँख खुलती है तो वो सामने देखती है कि उसकी दोस्त जो रेणुका होती है वो होती है। तो वो उससे के पूछती है कि अभी तो मैं अपने कमरे में सो रही थी और मेरी आँख आँख कब लग गई मुझे तो इस बात का पता ही नहीं चला और अब मैं जब उठी हूँ तो मैं इस हॉस्पिटल में कैसे आ गई हूँ और मेरे साथ क्या हुआ है? आखिर मुझे कुछ तो बताइए कि मेरे साथ क्या हुआ है, क्योंकि अभी तो मैं कमरे में सो रही थी और अब इसमें हॉस्पिटल में कैसे आ गई हूँ। तो उसकी जो दोस्त रेणुका होती है वो कहती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा खुशनसीब हो, क्योंकि तुम्हारे घर में जो वो किराएदार रहती थी 60 साल की बूढ़ी औरत और वो 21 साल का लड़का, वो दोनों में आपस में जो है पति पत्नी नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो है वो 60 साल की बूढ़ी औरत ने तुम्हारे खाने में कुछ ऐसा नशीला पदार्थ मिला दिया था जिसको खाने के बाद तुम बेहोश हो गई थी और बेहोश होने के बाद कुछ ही देर के बाद मैं वहां पर पहुंच गई थी और मैंने जैसे ही तुमको बेहोशी की हालत में देखा तो मैं तुरंत ये सारी चीज़ें समझ गई थी कि आखिरकार तुम्हारे साथ गलत हुआ है और मुझे पूरा शक हुआ उस बूढ़ी औरत के ऊपर जिसके बारे में तुमने मुझसे पहले ही बता दिया था। तो मैंने उन दोनों को जो है गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करने के बाद उनको जेल भेज दिया। जब उनसे पूछताछ हुई तो उसमें ये पता चला कि वो लोग जो है 60 साल की बूढ़ी औरत और 21 साल का वो लड़का वो आपस में पति पत्नी नहीं है, बल्कि वो एक गैंग है जो किराए से किसी मकान में ऐसे मकान में वो लोग रहते हैं जहाँ पर जो है कोई अकेली औरत हो और जो है उसी मकान को वो किराए से लेते हैं जो लाचार औरत हो और उसमें रहते हैं। रहने के बाद वो वक्त का इंतज़ार करते हैं और वक्त का इंतज़ार करने के बाद जब उनको सही मौका मिलता है तो सही मौका मिलने के बाद लूट पाट करके वहाँ से निकल जाते हैं और अच्छी खासी रकम को जो है वसूल लेते हैं। यही उनका काम है। हालांकि उन लोगों को हमने जो है गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है और तुमको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो कहती है कि वाकई में मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, लेकिन तुमने हमारे काम को आसान कर दिया है। और वो अपनी सहेली रेणुका का बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया अदा करती है और कहती है कि तुम्हारा लाख लाख शुक्रिया जो तुमने सही समय पर आकर के हमारी जान को बचा लिया और मैं तुम्हारा ये एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलूंगी। तो वो कहती है कि एहसान किस बात का, तुम तो हमारे दोस्त हो और दोस्ती में जो है कोई एहसान नहीं होता है। दोस्तों असल में आजकल आजकल क्या होता है कि कुछ चंद पैसों के खातिर कुछ लोग जो है अपने घर में मकान में किराएदारों को रख लेते हैं और उनकी कोई जांच पड़ताल भी नहीं करते हैं, कोई आधार कार्ड वगैरह या कोई आइडेंटिटी प्रूफ भी उनसे नहीं मांगते हैं और उनको रख लेते हैं और उनके बारे में उनको कुछ पता भी नहीं होता है कि वो लोग सही हैं या गलत हैं या किस तरीके के वो लोग हैं। लेकिन आप लोगों को ये सावधानी बरतनी चाहिए कि जब भी अपने घर में या मकान में कोई किराएदार रखें तो उससे आइडेंटिटी प्रूफ और सारी चीज़ें जो है लिखित में ले लें, ताकि वो जो है आने वाले भविष्य में कोई भी ऐसी परेशानी ना खड़ी हो। और दोस्तों वो जो उसकी सहेली रेणुका होती है वो सही समय पर आकर के उसकी जान को बचा लेती है और उस उन दोनों को गिरफ्तार कर जेल भेज देती है। दोस्तों ये कहानी जो है यहीं पर ख़त्म होती है। ये कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखिएगा और आप कहाँ से ये कहानी देख रहे हैं और आपका नाम क्या है ये भी ज़रूर लिखिएगा, ताकि अगली कहानी में मैं आपके नाम की घोषणा कर सकूं।
और आपका नाम ले सकूं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए दिन एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए शब बखैर।